विराटनगर। गाली मत दे, अच्छी नहीं लगती गाली तेरे मुंह से। तू अच्छा आदमी है ना? अच्छी अच्छी बातें कर। पुराना क्रांतिकारी है ना? है ना? कुछ देशभक्ति की बातें कर। अपने जलाल को काबू में रखकर इन तमाम किसानों को मेरे चंगुल से छुड़ा ले। और उसका एक ही तरीका है, सिर्फ हेमंत मिक्सिंग विराटनगर। विनाश तो अब तेरा होगा, पूरे गांव का होगा, और सबसे पहले तेरे परिवार का होगा। मरने से पहले हमारे मालिक का नाम ले ले, हो सकता है मौत आसान हो जाए। कुत्ते पालते हैं, शेर पालते हैं। तूने जिंदगी में बुरे ही काम किए हैं, लेकिन आज इनकी शक्लें दिखाकर बहुत अच्छा काम किया है। मैं कसम खाता हूं कि आज के बाद तू इनकी शक्लें नहीं देखेगा। हेमंत मिक्सिंग विराटनगर। हेमंत मिक्सिंग। ये जो तुम हमें आवाजें सुना रहे हो, ये सभी आवाजें हम अपने बाप दादा के जमाने में रेडियो पर सुनते थे। रेडियो पर विराटनगर।